हेलो एंड वेलकम एवरीवन ऑन माय चैनल। आई होप यू आर डूइंग ग्रेट इन योर लाइफ। आई टेल यू, लास्ट नाइट व्हेन आई वाज स्लीपिंग ओनली वन थिंग वाज स्क्रॉलिंग इन माय हेड, द नेक्स्ट कंटेंट फॉर द डे। एंड फाइनली आई गॉट अ ब्राइट आइडिया। आई डोंट नो व्हेन, बट आई गॉट एट नाइट आई गॉट द आइडिया दैट आई विल बी स्पेंडिंग 100 rupees the entire day. I'll take a 100 rupees challenge for the entire day. In that 100 rupees, I have to get my breakfast, my lunch, snacks, dinner. I mean, like, I need to spend the entire day on 100 rupees. So right now it's I think 7:30 in the morning, and I have to start with my breakfast. I usually have my breakfast by 8:30 something, and I'm very very particular about having my breakfast at a particular time, otherwise I start to get craving. So I almost have 1 hour in my hand, and I'll get my breakfast. Entire day I need to schedule for rupees 100, so this is going to be really fun and challenging for me. So till then I'll just freshen up and I'll go to get my breakfast. Become like a bit insane. I've like freshen up a bit. Now I would not lie you, the very first thing which I have in the morning is hot water. So definitely I'm going to start my day, and with hot water I like to put lemon or hot water, lemon and a bit of honey, or I drink that. But I also go for, these days I'm going for black coffee. So for hot water I really don't need to boil. I have this privilege. So in my PG I do have that dispenser in which you get the both hot and the cold water. So in this chotu sa glass, I'll just go outside, I'll get the water. Way too sunny in Delhi. Way too sunny. So yes. So I'll have the hot water. So I already have Nescafe with me, but in case you don't have, you can buy a pouch of it if you want to go for it. I'm not counting this because I already have this a lot. So I won't be counting this as a challenge one part, because I could have gone for just lukewarm water, which I usually do. So I am just having this normal Nescafe, black coffee I'm having for the morning, because it's very good. You have black coffee and then you go for workout, if you do workout, in case you do. So I just genuinely don't go for workout. I just do a bit of walking or exercise in the morning, but still I prefer to have black coffee. And in case you are definitely counting in that challenge video, you can get a coffee pouch for like 1 rupee or 2 rupee. So guys, the coffee is ready. It's so black. So the first thing I had already. Now just after my exercise I'll go and I'll plan out what can I have in my breakfast, so that mujhe pure din chalane hain 100 rupees mein, my breakfast, my lunch, my snacks and my dinner. And mind you, I am not skipping any of the thing. I am not skipping either breakfast or ignore that. I've just cleaned one of my bed and the other bed is messy. I think everyone in the hostel does so. So just ignore that. I'll clean that later when I get fursat se time. So basically, yeah, I'm not going to skip any of the thing. It's all going to get, and it's going to be real fun. I don't know how. So now I'm just going out to get my breakfast, the first food of the day. Here is a nearby
shop, I think. I'll get something from here. So these two food items I got for like 15 rupees. 15 ho gaya na? So the next thing I came was a fruit, like fruit shop. So I'll be getting banana from here. Breakfast hai wo kafi zyada sorted ho gaya. So for my breakfast I have got this salted peanut for rupees 5. Chhach tarke wali chhach for rupees 10. Ye kafi quantity mein hota hai. And one banana. So I'll just have my breakfast now. And this banana I got for again 5 rupees. Ek banana aapko 5 rupees mein aram se mil jata hai. So the total money that I, the total not total. Main kabhi kabhar bahut aisa funny harkatein karti hu. I mispronounce the thing so badly. So I just spent like 20 rupees for my breakfast, and it's all there. And it's awesome. Wholesome है, काफ़ी ज़्यादा fulfilling रहेगा क्योंकि I've got salted peanut and छाछ and everything. I mean like छाछ की तो quantity बहुत ज़्यादा है. I mean it's some कितना काफ़ी रहता है इसमें, काफ़ी रहता है छाछ. I like to drink, मुझे पसंद है पीना. So I generally try कि मैं छाछ पीऊँ. If you are somebody who is lactose intolerant, फिर भी आप छाछ पी सकते हो क्योंकि छाछ बहुत सही होता है. In fact, if you are like planning to lose your weight, then also like छाछ is very good. So this is what my breakfast looks like. छाछ and banana and some salted peanut. I just wish कि अभी मेरे पास कुछ ऐसा चाट मसाला टाइप का होता तो वो ना मैं बनाना पे स्प्रिंकल करती, तो वो खाने में मतलब वैसे खाने में बहुत अच्छा लगता है. यू फील लाइक यू आर हैविंग फ्रूट चाट. बॉटम्स अप, अभी भी बहुत क्वांटिटी है. आई विल हैव इट. ब्रेकफास्ट तो काफ़ी हैवी हो गया मेरा क्योंकि बनाना व्हेन आई गॉट नो बनाना काफ़ी, एक बनाना इज लाइक वे टू मच. काफ़ी सही रहे, पूरी छाछ खत्म कर दी. मेरा पेट तो ऐसे ही भर गया. आई एम फुल. और है बट मुझसे खाया नहीं जा रहा है. इट्स वे टू हैवी. मतलब छाछ मैंने सबसे पहले ही खा पी लिया था ना, तो बहुत हैवी हो जा रहा है. सॉल्टेड पीनट आई लव. पता है अभी मैं इमेजिन कर रही हूँ इस बनाने के ऊपर थोड़ी फ्रूट चाट होती और थोड़ी हनी स्प्रिंकल कर देते, ऊपर से सॉल्टेड पीनट्स डाल देते. इट वुड लुक सो ग्रेट. आई एम डन विथ माय ब्रेकफास्ट. फर्स्ट फूड सॉर्टेड इन जस्ट रुपीज 20. एंड इट वॉज नॉट कि मैंने कुछ ऐसे कॉम्प्रोमाइज़ किया खाने के साथ. मेरे दिमाग में और भी ऑप्शन चल रहे थे कि मैं पराठे ले सकती हूँ, बट सुबह सुबह पराठा नो नो नो, इट्स नॉट हैपनिंग. मैगी बट बना हुआ मुझे लेना था. आई डिडंट हैव टू कुक, सो आई हैड टू टेक द कुक्ड फूड. सो मैगी वुड बी अ बिट एक्सपेंसिव फॉर मी. वो या तो 40 या 50 का हो जाता. एंड आई हैड टू स्पेंड 100 रुपीज़ फॉर द इंटायर डे. तो मुझे वो ऐसे खतरों का खिलाड़ी वाला काम नहीं करना था. सो थोड़ा सा मैंने दिमाग लगाया. एंड व्हाइल आई वाज गोइंग देयर वाज वन आंटी हु वाज हैविंग कैरिंग द छाछ पैकेट. सो आई वाज लाइक वोला, यू गेव मी द आइडिया. सो येस, इट्स ऑल सॉर्टेड. अब नेक्स्ट मूव करते हैं फॉर माई लंच. बिफोर दैट अभी काफ़ी टाइम है, अभी बस 10 बज रहे हैं दिन के. हाँ मैंने थोड़ा लेट लंच ब्रेकफास्ट करा है. अभी 10 बज रहे हैं बस. तो आई लाइक स्टडी फॉर सम टाइम. आई लाइक टेक शॉवर एंड डू माई वर्क. कुछ कुछ काम करूँगी मैं. फिर आई यूजली हैव माई लंच अराउंड 1:30 to 3:30. 3:30 मतलब 1:30 से 3:30 के रेंज में मैं कभी भी अपना लंच कर सकती हूँ. सो सीइंग यू नेक्स्ट एट माई लंच टाइम. कुछ 3 बज रहे हैं. मैं थोड़ा लंच के लिए लेट हो गई हूँ बिकॉज कल मेरा एग्जाम है एंड आई वाज स्टडिंग. बट मेरा पेट अब ऐसे गुर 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 आवाज़ें दे रहा है. तेज भूख लग रही है.
अभी तक मैंने सोचा नहीं है मुझे खाना क्या है, तो अपन ने कुछ नहीं सोचा है अपन खाएगा क्या, और अभी कुछ थॉट प्रोसेस भी नहीं आ रहा कि क्या खरीदूं क्या खाऊं एंड ऑल दैट। अभी बाहर जाती हूँ, देखती हूँ क्या मिलता है सस्ता सा खाने का, बिकॉज अभी भी स्नैक्स एंड डिनर टाइम बाकी है, सो आई कैन नॉट डू सो। तो अभी बाहर जाऊंगी, देखती हूँ खाने में क्या मिलता है मुझे। अभी दोपहर का टाइम हो रहा है तो बहुत सारे ऐसे शॉप्स बंद है, बट मैंने मास्क पहना नहीं है। ओ गॉड, चलो मैं मास्क रास्ते में ले लूँगी, मैं आई विल वेयर द मास्क। तब ऐसा नहीं है कि मैं भूल गई मास्क पहनना, द शॉप इज़ लाइक वेरी नियर टू माई प्लेस, सो आई थॉट कि आई विल गेट, बट दैट शॉप वॉज क्लोज्ड। मे बी इट्स आफ्टरनून, तो मैं देखती हूँ मैं क्या लंच खा सकती हूँ। मुझे थोड़ा ज़्यादा आगे जाके ऐसे ढूंढना पड़ेगा कि क्या खा सकते हैं। चलो ये चैलेंज भी कर ही लेंगे। फाइनली आई हैव कम टू अ प्लेस वेयर आई विल गेट, भैया इज लाइक मेकिंग द फूड, सो हियर आई विल गेट द फूड, द थाली, माई लंच इज लाइक सॉर्टेड, आई विल गेट द थाली इन रुपीज 30, भैया 30 का हो जाएगा ना, हाँ। सो भैया इज लाइक ही विल गिव मी चावल रोटी दाल एंड वन सब्जी, यही रहेगा ना भैया, हाँ ये सारा उस थाली में रहेगा, सो माई लंच इज नाउ सॉर्टेड, सो या आई एम वेरी हैप्पी फॉर दैट। मुझे लाइक बहुत ज़्यादा तेज वाला भूख लग रहा है, मेरा पेट की बैंड बजी हुई है, क्योंकि मैंने ब्रेकफास्ट कुछ 10, 15, 30 के आसपास किया था, अभी 3:30 आसपास हो रहा है, मेरा दिमाग बिल्कुल काम नहीं कर रहा था क्या खाऊं और पैसे ख़त्म ना हो जाए सारे के सारे, बट आई एम सो सॉर्टेड, 30 रुपीज़ में मुझे इतना सारा खाना मिल गया, और अभी बस जल्दी से इसे खाना है बिकॉज मुझे बहुत तेज़ भूख लग रही है। सो हियर इन्होंने मुझे सैलड दिया है, और यहाँ पे अचार मिली है, ये पोटली भर का चावल मिला है, एंड हियर इज द दाल, ये हैज गिवन, बहुत सारा खाना मिल गया है मुझे। ये आलू शिमला मिर्च दिख रही है, आलू शिमला की सब्जी मिली है, एंड इसमें इन्होंने मुझे रोटियाँ पैक करके दी है, मतलब काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल, मतलब 30 में मुझे इतना सब कुछ खाने को मिल गया, लाइक वाओ, आई एम सो हैप्पी। 50 रुपीज़ में मैंने अपना ब्रेकफास्ट एंड लंच दोनों सॉर्ट करा हुआ, आई एम सो हैप्पी अबाउट इट। दिस इज हाउ माई लंच इज लुकिंग, दो बटर रोटी इन्होंने दे दी है जो कि मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा है, लाइक हियर इज द सैलेड, चावल दाल, चावल की भी काफ़ी क्वांटिटी इन्होंने दिया है, सो मेरे लिए तो काफ़ी फुलफिलिंग लग रहा है, क्योंकि मैं एक रोटी से ज़्यादा खाती नहीं हूँ, तो यहाँ तो दो बटर रोटियाँ मिली है, ये आलू शिमला मिर्च की सब्जी एंड अचार एंड दाल चावल एंड सैलेड। ऐसा नहीं है कि मैं अपने आप को ऐसे भूखा रख रही हूँ, स्टार्व कर रही हूँ, नहीं, खाने को मुझे बहुत सब कुछ मिल गया है, सो एंड जस्ट इन ₹30 इन्होंने यदि इस फूड को नहीं दिया होता इतने कम में, तो मुझे समझ नहीं आता मैं कैसे आज का चैलेंज कंप्लीट कर पाती, बट कुडोज, माई लंच इज लाइक सुपर सॉर्टेड, और टेस्ट बहुत सही है इनका, मुझे पता नहीं था रेस्टोरेंट के बारे में, ऐसे रैंडमली मुझे दिखा कि एक ऐसे शॉप खुली हुई है, और कुछ नया था तो आई जस्ट आस्क्ड हिम कि फूड कितने के हैं, इट वाज बेसिकली फॉर 40, आई आस्क्ड कि 30 के नहीं है, देन ही सेड कि 30 के भी है, मैं बस लाइक वाह ये तो चाहिए। खाना का टेस्ट बहुत अच्छा है, बहुत तेज भूख लग रही थी मुझे, सैलेड भी इसमें दिया है, वाओ, सैलेड तो बंदे को चाहिए ही चाहिए होता है खाने में, और मुझे ऐसा लग नहीं रहा था कि 30 में रोटी दाल चावल सब्जी एंड सैलेड अचार सब कुछ मिलेगा, बट इन्होंने सब कुछ दिया। दो रोटी खा पाऊंगी क्योंकि मैं चावल खा रही होती, चावल खाने के मुझे तो ऐसा लग रहा है चावल कंप्लीट करूंगी मेरा पेट भर जाएगा। डिड माय लंच, ये काफी हैवी हो रहा था, नहीं हो पाया मैं, मतलब इतना ही खा पाई और तो मुझे जाएगा, आई जस्ट फीड द लेफ्ट ओवर टू डॉग, और मैं कोई ऐसे
पेट वगैरह किसी को खिला दूंगी, मुझसे तो पूरा नहीं खा पाया जाएगा बिकॉज राइस एंड दाल ही इतना ज्यादा हैवी हो गया था। और मैं बोली थी मैं एक रोटी से ज्यादा खाती नहीं हूँ और वो भी बटर था, तो इट्स टू रोटीज आर लाइक वे टू मच फॉर मी। सो माई लंच इज डन कम्प्लीटेड एंड अब बस दो स्नैक्स और डिनर आज का लेफ्ट है एंड देन आई वुड बी डन विद द चैलेंज होपफुली। मेरा अभी तक तो कॉन्फिडेंस ऐसा है कि हाँ मैं ये चैलेंज कर लूंगी, बट देखते हैं स्नैक्स, क्योंकि अभी मैंने ना ही स्नैक्स के बारे में कुछ सोचा है ना ही डिनर के बारे में सोचा है कि करूंगी क्या, देखते हैं कैसा होता है। बट आई एम वेरी कॉन्फिडेंट एनाफ दैट आई विल डू दिस चैलेंज सक्सेसफुली, तो देखते हैं क्या होता है मेरे साथ। इट्स 5:30 इन द इवनिंग एंड इट्स ऑलमोस्ट माई स्नैक्स टाइम बिकॉज आई हैव माई स्नैक्स यूजली एट 5:30 or 6 in the evening. So right now I'll go and I'll just like in, it's very specific for me what I have in the snacks. I have either, you know, bread pakora or I'll literally have junk in the snacks time. Samosa or chowmin or pani puri. Anything of this sort I always have in my snacks. I mean like pani puri I love, so sometimes I just skip other snacks and I have that. So today let's see what I'm having and I think snacks are easily get in like 15-20 rupees easily. So let's see what I have in the snacks today. It seems like my even snacks is sorted. So I just got like bread pakora from here for the snacks in just rupees 10. So I'll just continue over here. Right now I'm super sorted because I got my evening snacks and I'm super proud of myself. I just got it for rupees 10 and I still have like 40 rupees left for my dinner and only that is left, which I'm very positive about that I'd win the challenge. These here is my snacks and here it's like I've got bread and black coffee, like way too much for my snacks, and I've already plan and decided what I'd be having for my dinner. So it seems super easy and I think that I'm going to wait. Light chali gayi hai. But trust me guys, this snacks is super amazing. Like just for 10 rupees you get this taste is like wow. तो फाइनली बारी आ ही गई डिनर की, अब इसके साथ मेरा चैलेंज कंप्लीट होने वाला है। सो डिनर अभी टाइम कुछ 9 बज रहा है और मैं खुद तो डिनर नहीं मंगवाई हूँ अपने के लिए, मेरी एक फ्रेंड बाहर गई थी तो उसी से मैंने कह के मंगवा लिया। सो आई हैव गॉट, गेस करो क्या हो सकता है इसमें। सो डिनर के लिए मैंने मंगवाया है सिंगल एग रोल। ये मुझे इट कॉस्टेड मी फॉर लाइक 30 rupees, ये मुझे 30 rupees में आई और मैंने पूरे दिन एक चीज़ को बहुत मिस किया था क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा खाती हूँ दही, तो फिर मैंने दही का ये पैकेट मंगवाया जो कि था फॉर 10 rupees। सो अब कैलकुलेट करते हैं पूरे दिन में मैंने कितना स्पेंड किया, क्या वो 100 से ज़्यादा था, कम था या एग्जैक्टली 100 था। सो सुबह में मैंने छाछ सॉल्टेड पीनट और बनाना खाया था विच वॉज फॉर टोटल 20 rupees। लंच में थाली था जो 30 का था, उसके बाद स्नैक्स में मैंने ब्रेड पकौड़े खाया जो कि 10 rupees का था, और अभी मेरा डिनर है, डिनर में एग रोल है। ये थोड़ा ठंडा हो गया है क्योंकि मैंने से 8:30 के आसपास मंगाया था और मैं खा रही हूँ 9:15, तो थोड़ा ठंडा हो गया बट अच्छा है। तो टोटल मेरा हो गया 90 rupees। यस, बट यदि दही को ऐड करते हैं तो आई हैव एग्जैक्टली यूज 100 rupees एंड विद दिस आई हैव कंप्लीटेड माय चैलेंज सक्सेसफुली। और 100 rupees का आज का चैलेंज बहुत ही शानदार, मज़ेदार, बहुत ही मज़ा आया मुझे एंड मुझे बहुत बहुत ज़्यादा अपने आप में प्राउड है कि मैंने इस चैलेंज को बहुत ही शानदार तरीके से सक्सेसफुली कंप्लीट कर दिया। इनकेस आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर सकते हो,
थैंक्स फॉर वॉचिंग. हैव अ ग्रेट डे गाइस. बाय बाय.